હવામાન વિભાગે આજે દક્ષિણ ગુજરાત તેમજ સૌરાષ્ટ્રના કેટલાક જિલ્લામાં વરસાદની આગાહી કરી છે તેમજ મોટા ભાગના જિલ્લાઓમાં આજે વરસાદનું યલો એલર્ટ આપવામાં આવ્યું છેલ્લા ચોવીસ કલાકમાં રાજ્યના અગિયાર તાલુકામાં કમોસમી વરસાદ થયો છે તો આજે પણ કેટલાક સ્થળોએ વાદળછાયા વાતાવરણને કારણે ભેજ અને બફારાના પ્રમાણમાં વધારો થયો છે તાપમાનની વાત કરીએ તો હવામાન વિભાગે જણાવ્યું હતું કે આગામી દિવસોથી રાજ્યના વિવિધ શહેરોના તાપમાનમાં બેથી ત્રણ ડિગ્રીનો વધારો થશે आने वाले दिनों के लिए जो गुजरात स्टेट के लिए फोरकास्ट डेवन की बात करेंगे तो गुजरात स्टेट के सारे डिस्ट्रिक्ट कवर है जिसमें लाइट टू तो मॉडरेट रेन और साथ में की रही है और जो विंड की स्पीड होगी लाइटनिंग और के टाइम वो फोर्टी से फिफ्टी किलोमीटर पर आवर के आसपास रहने का पूर्वानुमान है और डेटू की बात करेंगे तो डेटू के लिए लाइट थंड और साथ में लाइट टू मॉडरेट रेन का पूर्वानुमान है और डे डे थ्री और डे फोर के लिए गुजरात रीजन के लिए लाइव ट्रेन का पूर्वानुमान है और सौराष्ट्र डे थ्री और डे फोर सौराष्ट्र और कच्छ रीजन ट्रेन रहेगा और टेम्परेचर की बात करेंगे तो आने वाले चार दिनों के लिए टेम्परेचर में दो से चार डिग्री की बढ़ोतरी का पूर्वानुमान है उसके बाद चार दिन के बाद टेम्परेचर में ज़्यादा सिग्निफिकेंट चेंज नहीं देखने को मिलेगा मैक्सिमम टेम्परेचर रियलाइज़ की बात करेंगे तो अहमदाबाद में 38 और गांधीनगर में भी 38 एट डिग्री सेल्सियस मैक्सिमम टेम्परेचर रियलाइज़ हुआ है और अहमदाबाद गांधीनगर के लिए टेम्परेचर का जो आज के लिए है वो थर्टी डिग्री सेल्सियस के आसपास रहने का पूर्वानुमान है